नंबर 1 है गुलकंद है, नारियल के छिलकन है। केसर वाली सुपारी, ये हो गया कोकोनट, ये वाले टूटी फूटी कोकोनट हो गया। ये क्या चीज़ है? ये बड़ा से पिपरमेंट है। ये पान चटनी हो गया, रसना। अब बड़े भैया ये साइड आना पड़ेगा, उधर से वीडियो बना लीजिए, यहाँ पे आ जाइए खाने।